हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी, आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। तो आज मेरे पास एक्सेंट गाड़ी है और इसका प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट होने के बाद नॉकिंग करती है और गाड़ी 10 सेकंड के लिए चालू रहती है, बाद में बंद गिर जाती है। तो मैंने स्कैन किया इसको, तो आप देख सकते हो इसका फॉल्ट आया है। ये एसी प्रेशर का इसका छोड़ दीजिए, ये फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर सर्किट हाई इनपुट, फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। गाड़ी तो स्टार्ट हो जाता है लेकिन नॉकिंग रहता है और 10 सेकंड 15 सेकंड के बाद में गाड़ी बंद गिर जाता है। तो ये फॉल्ट के लिए हम चेक करेंगे, इसका सेंसर का प्रॉब्लम है क्या, वायरिंग का है कि और कुछ है। तो आप देख सकते हैं गाड़ी एक्सीडेंट गाड़ी है, तो इसका पूरा खुला हुआ है गाड़ी का, सामने का रेटर कंडेंसर वगैरह सब खुल गया है। गाड़ी तो हमने चालू कर दिया है इसको, पर चालू होने के बाद में इसका प्रॉब्लम ऐसा है, ये कट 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 आवाज आता है और 10-12 सेकंड के बाद में गाड़ी बंद गिर जाता है। और फॉल्ट तो आप देख चुके हैं, रेल प्रेशर सेंसर हाई इनपुट आ रहा है। तो चेक करेंगे हम इसका रेल प्रेशर सेंसर और उसका वायरिंग। तो इसको चालू करके आप लोग को आवाज़ सुनाते हैं, कितना डेंजर आवाज़ है। आप लोग एक बार इसका आवाज़ सुनिए, कर स्टार्ट। देख सकते हैं ये कट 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 आवाज़ है, बहुत डेंजर नॉइस है इसका। ऐसा लग रहा है कुछ तो भी इंजन में का टूट जाएगा और ये गाड़ी ऑटोमेटिक बंद गिर जाएगा अपने आप। तो देख रहे हैं आप, गाड़ी बंद गिर गया ये। तो इसका रेल प्रेशर का फॉल्ट आया था, तो हम चेक करेंगे इसका। ये रेल प्रेशर है, सेंसर है, तो ये चेक करेंगे और इसका वायरिंग चेक कर लेंगे। मैंने इसका एसीएम भी निकाल दिया बाहर और इसका एसीएम का कफलर है, तो मैं पूरा वायर ट्रेस कर लिया इसका, क्योंकि ये वाला कपलर की ये वायर में करंट आने का नहीं, इसमें 12 वोल्ट करंट होना चाहिए था, तो इसमें कुछ भी करंट नहीं आ रहा था, 0 बता रहा था। तो उसको ट्रेस करने के लिए मैंने पूरा एसीएम खोल दिया। तो मैंने इसका ट्रेस किया, ये वाला वायर है, ये वायर है उसका रेल प्रेशर का, रेड में ब्लैक लाइन, और ये भी देख सकते हो रेड में ब्लैक लाइन है। तो ऐसा चेक करते करते जब मैंने इसका वायर खींचा, यहाँ का वायर जब खींचा मैंने इसको बाहर, ऐसा वायर खींचने के बाद में हमारे को यहाँ पे फॉल्ट मिला। देख सकते हो ये फॉल्ट मिला इधर, और इसके अंदर था ऐसा, तो कुछ ऐसा समझ रहा नहीं था, उसके लिए मुझे पूरा खोलना पड़ा चेक इन करने के लिए। बाद में ऐसा खींचने के बाद में हमारे को यहाँ पे टूटा हुआ वायर मिला, क्योंकि ये गाड़ी एक्सीडेंट है और इसका मैनिफोल्ड टूट गया था। ये मैनिफोल्ड है इसका, तो हमारा यहीं पे बैठा था और रेल प्रेशर यहाँ रहता है, हमारे बैठने की वजह से इसका वायर भी कट हो गया था। तो ये वायर कट होने की वजह से ये गाड़ी नॉकिंग करने लगा और गाड़ी चालू होकर के बंद हो जाने का। तो इसका वायर जोड़ेंगे और ये एसीएम वगैरह सब फिटिंग करेंगे और फिर से एक बार चालू करके देखेंगे।
तो हमारा वायरिंग कंप्लीट हो गया है। अभी इसको लगा करके एक बार स्टार्ट करके चेक कर लेंगे। तो हमारा सब फिटिंग हो गया है, एसीएम, बैटरी, वायरिंग भी हो गया। अभी इसको एक बार स्टार्ट करके देखेंगे। स्टार्ट कर। तो स्टार्ट नॉर्मल हो गया और फायरिंग भी नॉर्मल, एकदम कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। नॉकिंग वगैरह भी जो भी था वो चला गया। और एक बार स्कैन करके भी देख लेंगे। तो ये फॉल्ट को एक बार इरेज करेंगे हम। क्लियर। तो आप देख सकते हैं नो ट्रबल कोड, कोई भी फॉल्ट नहीं है। और पहले इसको क्लियर करने बाद भी फॉल्ट कंटिन्यू आ रहा था और नॉकिंग का प्रॉब्लम था इसका। तो देख सकते हैं हमारी गाड़ी चालू है। फिर से एक बार बंद करके स्टार्ट करके देखेंगे। तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।